क्या आप अपना बकरा खसी करवाना चाहते हैं? ठहरिए, खसी के बगैर बकरे को आर्जी तौर पर ठंडा करने का नुस्खा आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। नेचुरल कूलिंग पाउडर गर्मी और बेचैनी कम करने के लिए आप नुस्खा नोट कर लें। नुस्खे में सौंफ 10 ग्राम, मिलट्ठी 5 ग्राम, पुदीना खुश्क 5 ग्राम दिन में एक बार दूध या फीड में मिक्स करके दें। ये मिजाज ठंडा करता है और आपको बकरा खसी करवाने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है।